बर्फीले पहाड़ों में एक मौसी रहती है जिसका नाम टूनाटून होता है। मौसी के पास एक छोटा, भूखा और ठंड से कांपता हुआ कुत्ता आता है जिसका नाम है शेरू है। मौसी उसे पहली बार देखकर भगा देती है। शेरू रोज मौसी के पास वापस आता रहता है। मौसी को शेरू की वफादारी और हिम्मत पसंद आने लगती है। दोनों मिलकर बर्फीले तूफान का सामना करते हैं। मौसी एक बर्फीली दरार में गिर जाती है। शेरू अपनी पूरी ताकत लगाकर उनको बचाता है। मौसी समझती है कि दोस्ती सिर्फ जात या शक्ल की मोहताज नहीं होती। मौसी और कुत्ता भी सच्चे दोस्त बन सकते हैं।